धुळे लोकसभा मतदारसंघाच्या विकासासाठी कटिबद्ध असून काँग्रेस व भाजपाच्या विरोधात आमची उमेदवारी असून विद्यमान खासदारांनी दहा वर्षात काय काम केले मनमाड इंदोर रेल्वे मार्ग सुलवाडे जांमफळ योजना व पाणी व धुळेकरांना केवळ चॉकलेट देण्याचे काम केले असा सवाल करत वेलफेअर पार्टी ऑफ इंडियाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सय्यद कासिम रुरल इलियास यांनी विद्यमान खासदारांवर टीका केली आहे शहरातील रस्ते पाणी गटारा बेरोजगारी सिंचनाचे प्रश्न उद्योगबंदी यांसह विविध प्रकारचे प्रश्न सोडविण्यासाठीच वेलफेअर पार्टी ऑफ इंडियाकडून धुळे लोकसभा मतदारसंघात मोहम्मद जैद यांनी उमेदवारी केली आहे ते सिलेंडर या निशाणीवर निवडणूक लढत असून त्यांना प्रचंड मतांनी विजयी करण्याचे आव्हान इलियास यांनी केले आहे मूळ धुळे जिल्हा मराठी पत्रकार संघात झालेल्या पत्रकार परिषदेत ते, ते बोलत होते काँग्रेस आणि भाजपाच्या उमेदवारांनी विकासाच्या मुद्द्यावर आमच्याशी चर्चा करावी असं आव्हान देखील इलियास यांनी दिले आहे देशात भाजपाकडून केवळ हिंदू मुस्लिम वाद निर्माण करून निवडणुकीचा फायदा घेण्याचा रिपीट निवडणुकीत त्याचा फायदा घेण्याचा प्रयत्न केला जात आहे प्रत्येक माणसाची समस्या लोकसभेत मांडली गेली पाहिजे एस सी एसटी ओबीसी मुस्लिम यांना न्याय मिळाला पाहिजे महागाईमुळे जनता त्रस्त झाली असून टॅक्सवर नियंत्रण ठेवलं पाहिजे सरकारकडून केवळ सत्तेचा दुरुपयोग करून विरोधकांवर कारवाई केली जात आहे मोजक्यात उद्योगपतींचं भलं या सरकारच्या काळात आहे असं देखील इलियास यांनी म्हटलं आहे देशातील मतांची विभागांज रोखण्यासाठी देशभरातील पाचशे बेचाळीस लोकसभा मतदारसंघात व महाराष्ट्र सत्तेचाळीस लोकसभा मतदारसंघात आघाडीला पाठिंबा दिला, दिला आहे केवळ धुळे लोकसभा मतदारसंघातच आमची लढाई या दोघांविरोधात आहे या प्रसंगी शेख सलीम राष्ट्रीय अध्यक्ष फिटू अपक्ष उमेदवार मोहम्मद जैद बाबू पिंगारी यांच्यासह पदाधिकारी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते सामने इन्होंने अपने क्षेत्र में खासतौर से धुलिया में लोगों के आम लोगों की समस्याओं को हल करने में जो योगदान दिया है वहाँ धुलिया के तमाम लोग उससे उसके जा, जानते हैं हम भी कहना चाहते हैं कि इस बार भी आपके सामने वही चेहरे हैं कांग्रेस है बीजेपी है और दूसरे लोग हैं जो इसको हर बार रखते हैं लेकिन इलाके के क्षेत्र के निर्माण में यहाँ के विकास में यहाँ की समस्याओं को हल करने में उन्होंने क्या कुछ किया है वो आप अच्छी तरह जानते हैं वैसे पार्टी ऑफ इंडिया की विशेषता यह है कि वैसे पार्टी मूल्यों पर आधारित राजनीति करती है हमारी पार्टी में किसी करप्ट आदमी के लिए किसी क्रिमिनल के लिए किसी कमिनल आदमी के लिए और किसी अवसरवादी आदमी के लिए कोई जगह नहीं है हमारे पार्टी के अंदर जो लोग हैं वो बहुत ही ऑनेस्ट लोग होते हैं लोगों की समस्याओं से पूरी तरह वाकिफ होते हैं जानते हैं और उनको हल करने में अपना योगदान देते हैं हम ये कहना चाहते हैं इस कॉन्स्टिट्यूसी के लोगों से कि आपने सबको आत्मा कर देखा है आपने बीजेपी को भी आजमाया है दो बार से इस इलाके से बीजेपी के प्रत्याशी पार्लियामेंट में यहाँ की कर कर रहे हैं। कर रहे हैं हैं रिप्रेजेंट पार्लियामेंट में लेकिन पार्लियामेंट में रिप्रेजेंटेशन के बाद में भी इस इलाके के विकास के लिए यहाँ के निर्माण के लिए यहाँ की समस्याओं को हल करने के लिए उनका क्या योगदान है वो आप जानते हैं पिछले दस साल मैं शेख मोहम्मद जैद पार्टी ऑफ इंडिया का अधिकृत उम्मीदवार हूँ धुलिया लोकसभा मतदार संघ से हमने आज ये प्रेस इसलिए ली थी कि हम क्यों लड़ रहे हैं इलेक्शन और आगे हम इलेक्शन जीतने के बाद क्या डिलीवर करने वाले हैं इस संदर्भ में हमने इस प्रेस को लिया हम जानते हैं कि धुलिया के अंदर आप देख रहे हैं कि कई सालों से चाहे वो पिछली सरकार हो चाहे वो अभी जो दस साल की सरकार है या खासदार वगैरह जो चुनकर आए उन्होंने कोई भी विकास का काम नहीं किया कोई भी रोजगार लाने का काम नहीं किया कोई भी जो प्रोजेक्ट है जैसे रेलवे का प्रोजेक्ट है एक प्रोजेक्ट जो है हमारे टेक्सटाइल मिनिस्टर देसाई साहब आए थे उन्होंने कहा था कि लॉजिस्टिक पार्क जो है वो अगर धुलिया में आता है तो बहुत से लोगों को रोज़गार यानी लगभग 20 से पच्चीस हज़ार लोगों को रोज़गार मिलेगा लेकिन उस पर भी इन लोगों का ध्यान नहीं गया अब बताइए कि धुलिया जैसे शहर में अगर लॉजिस्टिक पार्क जैसा प्रोजेक्ट आता है और उस प्रोजेक्ट में 20 से पच्चीस हज़ार लोगों को रोज़गार मिलता है तो कितना फ़ायदा होगा धुलिया के लिए बेरोजगारी कितनी कम होगी बेरोजगारी की वजह से आप जानते हैं कि कितनी बेकारी बढ़ रही है पानी का प्रश्न है इसी तरह से पानी पंद्रह पंद्रह दिन से आता है हमारी जो औरतें हैं घर की वो बहुत परेशान रहती हैं पानी को लेकर इन्हीं सारे मुद्दों को लेकर मैं मैदान में, में उतरा हूँ और मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा वोट देकर मेरी निशानी जो है वो सिलेंडर है सात नंबर का बटन है उस बटन को दबाकर मुझे ज़्यादा से ज़्यादा वोट देकर जिताएँ प्रतिनिधि सुनील निकम माता महाराष्ट्र न्यूज हुए